हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप लोगों का स्वागत है मेरी यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के सामने अपने एसर नाइट्रो 5 राइजन वाले लैपटॉप का बैक पैनल खोलने वाला हूं। मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कि इसमें आप एसएसडी इंस्टॉल कर सकते हैं या नहीं। दोस्तों, मुझे भी खुद पता नहीं है कि इसमें एसएसडी लगता है या नहीं, तो मैं कंफर्म करने के लिए देख रहा हूं। और देखिए दोस्तों, मैं आप लोगों को इसमें मेमोरी अपग्रेड और रैम को अपग्रेड करने के बारे में भी बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों, खोलते हैं इस लैपटॉप को। तो देखिए दोस्तों, मैं इस लैपटॉप को खोल रहा हूं। तो पहले इन सारे स्क्रूज़ को खोल लेते हैं। दोस्तों, मैं इस वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड कर रहा हूं क्योंकि ये वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा बन जाएगा। तो आप ध्यान से देखिए, सारे स्क्रूज़ को खोलना है वन बाय वन, और किसी अच्छी जगह पर रखिए जहाँ से ये गुम ना हो जाए। पहले आप हार्ड डिस्क को खोल लीजिए, उसे खोल के बाहर निकाल लीजिए और फिर धीरे धीरे सारे स्क्रूज़ को खोल के साइड में रखते जाइए। दोस्तों, हार्ड डिस्क को बड़ी सावधानी के साथ खोलें। हार्ड डिस्क को खोलने के बाद इसे सावधानी से साइड में रख दें और फिर अपने लैपटॉप के पैनल को धीरे धीरे करके साइड से किसी स्क्रू ड्राइवर से खोलने की कोशिश करें। दोस्तों, स्क्रूज़ को खोलते वक्त ध्यान दें दोस्तों, स्क्रूज़ को बहुत ही ध्यान से खोलें। देखें कि कहीं कोई स्क्रूज़ छूट तो नहीं गया है। इसके सेंटर में एक स्क्रू है जो कि हम भूल जाते हैं खोलना। तो ध्यान से सारे स्क्रूज़ को खोल लें और फिर इस पैनल को उतार दें। तो देखिए दोस्तों, इसको खोलने के बाद ये लैपटॉप कुछ इस तरह का दिखता है। तो मैं आपको दिखाता हूँ इसमें एसएसडी है या नहीं। तो देखिए, ये रहा दोस्तों एसएसडी का स्लॉट। इसमें आप एसएसडी इंस्टॉल कर सकते हैं। और दोस्तों, इसके साथ में इसे अटैच करने के लिए नट भी दिया गया है जो कि बाकी लैपटॉप्स में नहीं होता है। तो ये बहुत ही अच्छी बात है। और दोस्तों, इसके बाद ये देखिए, ये रही रैम। रैम को आप रैम के इसमें 2 स्लॉट दिए गए हैं। आप इसे अपग्रेड कर सकते हैं। इसमें 8 GB की रैम ऑलरेडी डली हुई है और आप इसमें एक और 8 GB की रैम इंस्टॉल कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, मैं इसे दूसरे स्लॉट में डालता हूँ। इस तरह से आप दूसरी रैम को भी इसमें इंस्टॉल कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये सब कंफर्म करना बहुत ही ज़रूरी है। बहुत सारे लोगों के कमेंट आ रहे हैं कि इसमें एसएसडी इंस्टॉल होता है या नहीं, और रैम वगैरह के बारे में। तो इसलिए मैंने इस वीडियो को बनाया है। ध्यान से देखिए दोस्तों। और ये देखिए दोस्तों, ये रही बैटरी। 4 सेल बैटरी है इसमें। और ये देखिए फैंस, 2 फैन इसमें दिए गए हैं। और ये हीट वेंट। और ये देखिए दोस्तों, हीट रॉड जो कि इस तरह की होती है।
तो दोस्तों आप इसे बड़े ही सावधानी के साथ खोलें और बाकी चीज़ों के साथ छेड़छाड़ ना करें, और अपने रैम और मेमोरी को अपग्रेड करें, और बैक पैनल को उसी तरह से आप दोबारा से चढ़ा दें और देखें कि इसके सारे लॉक लग जाएं ध्यान से। और उसके बाद आप इसमें एसएसडी को, हार्ड डिस्क को इंस्टॉल कर लीजिए। और सबसे पहले हार्ड डिस्क के नट्स चढ़ा लीजिए। बहुत ही ध्यान से करें दोस्तों ये काम। और उसके बाद सारे नट्स को आराम से चढ़ा लें। और अब तो दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों।